1997 में समुद्रों की गहराइयों में एक ऐसी आवाज आई जिसने पूरी दुनिया के वैज्ञानिकों को हिला डाला। वो साउंड इतनी शक्तिशाली थी कि पैसिफिक ओशन के एक छोर से दूसरी छोर तक सुनाई दी, लगभग 5000 किलोमीटर दूर तक। नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन ने इसे रिकॉर्ड किया और नाम दिया द ब्लोब। लेकिन हैरानी की बात यह थी, इसका सोर्स किसी मशीन से नहीं, जीपी चीज से मिल रहा था। कुछ वैज्ञानिकों ने सोचा कि यह किसी अज्ञात विशाल समुद्रिक जीव की आवाज है, शायद व्हेल से भी 1000 गुना बड़ी। लेकिन ऐसा कोई जीव पृथ्वी पर कभी मिले ही नहीं। आखिरकार सालों की रिसर्च के बाद पता चला यह आवाज थी बर्फीले ग्लेशियरों की टूटने की, यानी नेचर के अपने अर्थक्वेक ऑफ साउंड की। पर सोचिए, अगर एक ग्लेशियर इतनी रहस्यमय आवाज निकाल सकता है तो गहराइयों में अब भी क्या छिपा है। धरती के हर रहस्य के छिपे एक कहानी होती है और हम उसे डिकोड करते हैं।